कुत्ते में भगवान का दर्शन किया नामदेव जी ने। जब रोटी बना रहे थे ठाकुर जी के लिए तो कुत्ता मुंह में रोटी दबा के भागा। अब वो घी गरम कर रहे थे, इधर उधर कुत्ता रोटी लेके, तो दौड़ते हुए पीछे जा रहे हैं, कह रहे भगवान सूखी रोटी मत खाओ, घी भी तो आपके लिए चुकरा लो। और एकाग्र होके देखा कि भगवान, तो वहीं विट्ठल भगवान प्रकट हो गए, विट्ठल भगवान प्रकट हो गए। अगर हम पशु पक्षियों में भगवान को देखकर सेवा करते हैं वो भगवान की बहुत सुंदर सेवा है।